अब इस बोर्ड को बदलें, खोल के सॉकेट बदलेंगे। सॉकेट पूरा जल चुका है हमारा। ये कनेक्शन उल्टे कर रखे हैं किसी ने, प्लस सॉकेट में, माइनस स्विच में अर्थिंग लगी हुई है। हम एक काम करेंगे, हम तीनों तारे निकाल लेंगे ताकि हमें करने में आसानी हो। पहले हम फेस निकालेंगे। अब सॉकेट ही सॉकेट चेंज करेंगे। स्विच इसका ओके है, लेकिन पेज थोड़ा